राज्यात माता वैष्णो देवीच्या दर्शनाला जात असताना भाविकांच्या बसवर आतंकवादीद्वारे हल्ला करण्यात आलाय त्यामध्ये अनेक भाविक मृत्युमुखी पडलेत आणि काही जखमी झाले होते या घटनेचा निषेध करण्यासाठी गोंदियातील बजरंग दल यांनी निषेध करत गोंदिया शहरातील नेहरू चौक या ठिकाणी आतंकवादींचा पुतळा जाळत पाकिस्तान मुर्दाबादच्या घोषणा देत आतंकवाद्यांच्या पुतळ्याला जोडे मारो करत त्यांचं दहन करण्यात आले अशा प्रकारे पाकिस्तान पुन्हा घटना करणार नाही याकरिता पाकिस्तानला ताकीद देऊन यावर कठोर कारवाई करावी याकरिता राष्ट्रपतींच्या नावे निवेदन जिल्हाधिकारी यांच्या मार्फत देण्यात आले आणि नवीन केंद्र सरकार याबाबत योग्य तो निर्णय घेऊन पाकिस्तानवर कठोर कारवाई करेल असा मानस यावेळेस विश्व हिंदू परिषदेच्या कार्यकर्त्यांनी व्यक्त केलाय हे जो पा, इस्लामिक जो आतंकवाद है जो पाकिस्तान पोषित और विदेशी से जो जिनको फंडिंग मिलती है ऐसा आतंकवाद यह रह रहे, रहे कर हमारे भारत में घुसता है और हमारे हिंदुओं को टारगेट में लेकर हिंदुओं के तीर्थ यात्रियों पर कर हमला करते रहता है इस आतंकवाद में सबक लेने को है ना कि यह आतंकवाद क्या कर रहा है यह आतंकवाद बार बार हमारे देश में अंदर घुस कर यह जो घात किया बैठा है इनको एक सबक सीखने की आवश्यकता है कि यह भारत का हिंदू समाज और भारत का सभी समाज यह जागरूक है ऐसे अगर आतंकवाद जब भी हमले होंगे यहाँ देश का समाज भी उनको सबक सिखाने के लिए तैयार है हम अभी इस मार्फत राष्ट्रपति को ज्ञापन देने जा रहे हैं और उनसे निवेदन करेंगे कि अभी जो केंद्र सरकार है केंद्र सरकार को कठोर कार्रवाई करने के लिए निर्देश दे और उन आतंकवादियों पे कठोर से कठोर कार्रवाई हो क्योंकि ऐसे दुसाहस फिर यह ना कर पाए ऐसा हम राष्ट्रपति महोदय से निवेदन करेंगे जो भक्तों लोग शिवखोड़ी से माँ वैष्णो देवी की यात्रा में जा रहे थे और जो बस को टारगेट किया गया वो सिर्फ बस के यात्रियों का को नहीं था उन्होंने चयन करके इस पर हमला किया इसका मतलब ये था कि शाम को सात बजे देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ लेने वाले थे ये उसका ये विरोध बोलो मोदी का या हिंदू समाज पर आघात है ये उन्होंने टारगेट करके हिंदू श्रद्धालुओं को सिर्फ इसलिए मारा क्योंकि हिंदू विचारधारा की सरकार देश में आई है इसलिए उनका ये जो कायरतापूर्वक काम किया है उसका बदला जरूर लिया जाएगा और जल्द लिया जाएगा और दोबारा ऐसी घटना देश में ना हो ऐसा हमारे गृह मंत्री और देश के प्रधानमंत्री से प्रार्थना है कि ऐसी घटना हिंदुओं के साथ ना हो ये बस इसलिए हमें आज ज्ञापन देने के लिए जा न्यूज रिपोर्टर चेतन तास गोंदिया नवनवीन आणि ताज्या घडामोडींसाठी आज चोवीस तास सबस्क्राईब करा त्याचबरोबर बेल आयकॉनवर क्लिक करा आणि मिळवा आमच्या बातम्यांच्या नोटिफिकेशन्स तसेच आज चोवीस तासची प्रत्येक बातमी आपल्याला कशी वाटली हे कळवा कर लाईक करून कमेंट करून आणि आमच्या बातम्या शेअरसुद्धा करा